हेलो एवरीवन, वेरी हार्टी वेलकम टू डीएनएस इंग्लिश चैनल। आज मैं आप लोगों को साउंड ऑफ डिफरेंट बर्ड्स एंड एनिमल्स के बारे में चर्चा करने जा रहा हूं। इस तरह के जो साउंड होते हैं इसका बड़ा पॉसिटी है। आप प्रोक्रास्टिनेशन छोड़कर इस वीडियो को कांस्टेंट एंड रेगुलर वॉच करिए, तभी आप लर्न कर पाएंगे। अब वीडियो को स्किप मत करिए, बिगिनिंग टू एंड तक वॉचिंग करते रहिए और एंजॉय लीजिए, एंजॉय करिए हमारे साथ। तो हम बिगिनिंग कर रहे हैं, आप अलर्ट हो जाएं। तो आज मैं दोनों भाषा में बाइलिंगुअल, इंग्लिश में तो ऑलरेडी मैंने जॉट किया है और हिंदी में भी उसका साउंड देने जा रहा हूं, जो कोई भी नहीं दे सकता आपको। ये मेरा काफी हार्ड वर्क का परिणाम है, रिजल्ट है, जो आपके सामने में खड़ा हूं, टीच करने जा रहा हूं। तो फर्स्ट है एप्स गिवर्स। एप्स लंगूर गिलबिलाते हैं, करेक्ट हिंदी साउंड भी है। इंप्रूव योर हिंदी ऑल्सो थ्रू दिस वीडियो। एफेज ब्रे, गधे रेंकते हैं, इसको हिंदी में ट्रांसलेशन हम इस तरह से करेंगे। बियर्स ग्रॉल, भालू गुर्राते हैं। बीज हम, मधुमक्खी गुंजार करती हैं या गुंजन करती है। बर्ड्स ट्विटर और चॉप, चिड़िया चहचहाती हैं। तो दोनों वर्ड है ट्विटर एंड चॉप, बाय हार्ट लर्न कर लेंगे। बुल्स जिलो, सांड डकारते हैं। काफ्स लो, और बछड़े भी रंभाते हैं। कैमल्स ग्रंट, ऊंट बलबलाते हैं। कैट्स म्यू, और पर बिल्ली म्याऊ म्याऊ करती है। म्यू साउंड है। लिंग्विस्टिकली यह ऑलरेडी ओनोमेटोपिया का भी वर्क कर रहा है। तो कैट्स म्यू, पर कैटल लो, मवेशी रंभाते हैं। कॉक्स क्रो, जो मुर्गे कुकरू कू करते हैं। ऑलरेडी आप ध्यान से देखेंगे कि साउंड बहुत ही आपके लिए, स्पोकन इंग्लिश के लिए बहुत ही काफी इंपॉर्टेंट है, काफी सिग्निफिकेंट है। आप बाय हार्ट लर्न करते जाएंगे। आप अपना इंग्लिश बेसिक टू एडवांस मेरे साथ सीखते रहेंगे। तो काउज लो, गाय रंभाती हैं। क्रोज कौवे काव काव करते हैं। ऑलरेडी साउंड भी है कौवे का। तो काव काव साउंड मेड बाय द क्रो। तो सिमिलरिटी है काव काव काव, तो CAW इसकी साउंड है। डॉग्स बार्क, कुत्ते भौंकते हैं। अगर कुत्ते रोते हैं तो येल्प हो या व्हाइन होगा, WHINE। नेक्स्ट है डोव्स कू, डव्स करेक्ट साउंड है कू। पंडुक कूकते हैं, ए काइंड ऑफ बर्ड्स। कुकुच कू, कोयल कूकती है, कू कू। ये साउंड मेड बाय द कुकू। तो सिमिलरिटी है इंग्लिश में और हिंदी में भी। तो साउंड की ऐसे ही ओरिजिन हुई है। ये मैं नियोलॉजी में एक स्पेशल वीडियो दूंगा कि हाउ वर्ड्स आर ओरिजिन एंड उसका जो जेनेसिस कैसे होता है, मैं बता दूंगा आपको। तो पिजन्स कू, कबूतर गुटर गू करते हैं। तो ये पिजन्स के लिए भी कू आता है। डक्स क्वैक, QUACK, तो डक्स क्वैक, जो बत्तख कुकू कंकां करते हैं। ईगल्स स्क्रीम, ईगल्स हम चील को बोलते हैं। तो चील जो चीखते हैं, ध्यान देंगे। एलिफेंट्स ट्रम्पेट, हाथी चिंघाड़ते हैं। फ्लाइज बज, मक्खी धन बनाती है। फ्रॉग्स क्रॉक, मेढक टरटराते हैं। गीज कैकल, बत्तख चू चू करते हैं। गोट्स ब्लीट, बकरी मिमियाती है या बकरे मिमियाते हैं, बोथ आर करेक्ट। हॉक्स स्क्रीम, जो बाज चीखते हैं। हेंस कैटल और क्लक दोनों है। तो मुर्गियां कुक कुक करती हैं। हॉर्सेज ने, घोड़े हिनहिनाते हैं। जैकल्स हॉल, जो सियार या गीदड़ हुआ हुआ करते हैं।
किटन्स म्यू, किटन्स म्यू, बिल्ली के बच्चे बिलौटे म्याऊ म्याऊ करते हैं। लैम्प्स और शीप ब्रीड, भेड़ में मिलाते हैं। लायंस और टाइगर्स रोर और ग्रोल, बाघ और सिंह दहाड़ते हैं, गरजते हैं या घुर्राते हैं। बोथ आर करेक्ट है। माइस स्क्वीक, चूहे चू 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 करते हैं। मोल्स स्क्वीक, छुछंदर छू छू करते हैं, छुछवाते हैं। मंकी, मंकीज चैटर, बंदर कटकिटाते हैं। और हम इसे गीवर भी बोल सकते हैं। आउल्स हुट, उल्लू चीखते हैं या गिड़गिड़ाते हैं। स्क्रीच भी होगा, स्क्रीम भी होगा। पैरट्स टॉक या स्क्रीच, तोते बोलते हैं। तो कोई डिफरेंट साउंड है, जो हर बर्ड्स और एनिमल का डिफरेंट साउंड है। हिंदी में भी डिफरेंट है, इसे आप जो अटेंटिवली देखें, वाच करें। स्नेक्स हिस, सांप फुफकारते हैं। तो सांप फुफकारते हैं। ऑलरेडी देखो हिस, सांप को अभी फुफकारते हुए कभी आप देखना हिस, ये साउंड मेड बाय द स्नेक होता है। स्पैरोज चॉप और ट्विटर, तो गोरैया ची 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 करती हैं। स्पैरोज, स्वैलोज ट्विटर, सेम वर्ड है। तो स्वालो गोरैया भी जो या चिड़िया भी ची ची करती हैं। वल्चर्स स्क्रीम, जो गिद्ध चीखते हैं। वुल्फ्स हाउल, और जो भेड़िए हैं गुर्राते हैं। ये जब वही रोते हैं मुंह उठाकर आकाश की तरफ, उसे हम यल बोलते हैं। हॉक्स और पिग्स ग्रंट, जो सुअर घुरघुराते हैं। नाइटिंगेल सिंग, बुलबुलें गाती हैं। टर्कीज गॉबल, पीरू कोसते हैं। स्वान्स क्राई, जो हंस चीखते हैं, चू चू करते हैं। रेवेंस क्रॉक, RAVENSCROAK, काले कौवे को हम रेवेंस बोलते हैं। काले कौवे काऊ काऊ करते हैं। काइट्स स्क्रीम, चील चीखते हैं। लार्क सिंग, बगेरी गाती हैं, चकवी गाती हैं। पपीज यल्प, पिल्ले केके करते हैं। तो आप इसे बाय हार्ट लर्न कर लें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए। आपको इंग्लिश, स्पोकन इंग्लिश या आप इंग्लिश फ्लुएंटली आर्टिकुलेशन करना चाहते हैं, तो यह आपके लिए ही एक पैनासिया है। तो देर किस बात की, आप देखते रहिए। थैंक यू गाइज, हैव ए नाइस डे। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।